अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। क्या हाल है सबका? उम्मीद है सब खुश होंगे, खैरियत से होंगे सब अपने अपने घरों में और सर्दी की जो है वो मज़ा ले रहे होंगे। सही शदीद किस्म की सर्दी जो है वो पड़ रही है, शदीद नहीं है, धुंधें शुरू हो गई हैं तो फिर सर्दी पड़ रही है। तो जी आज होने जा रहा है व्लॉग, जिसमें व्लॉग नहीं बल्कि एक तीर से दो निशाने कह सकते हैं आप इसको। इसमें आपको बारबेक्यू की रेसिपी भी देखने को मिलेगी और एक छोटा मोटा सा व्लॉग, बस एक शॉर्ट मूवी की तरह का। ठीक है, हमने यहाँ पे लिया था, हमारी सारी फैमिली इकट्ठी हुई थी तो हमने बारबेक्यू का प्लान बनाया। तो हमने 6-7 जो है वो किलो चिकन लिया, उसको अच्छे से कट लगा लिया। ठीक है, पहले ही मैरिनेट के लिए हमने इसके अंदर जो है वो हाफ कप जो है वो दही लिया। इसके अंदर हमने जो है वो 2 टेबल स्पून जो है वो रेड चिली ऐड की, क्योंकि हमारे पास 6-7 किलो ठीक है वो चिकन था। आप अपनी मर्ज़ी से जितना आप चिकन बना रहे हैं, जितना आप टिक्के बना रहे हैं, उस हिसाब से आप ये सारे मसाले ऐड कीजिएगा। इसके बाद जी हमने इसके अंदर जो है वो 2 टेबल स्पून रेड चिली फ्लेक्स ऐड किए और 1 पैकेट और हाफ़ पैकेट हमने चिकन टिक्का मसाला ऐड किया। ठीक है, और आपकी मर्ज़ी, आप जितना तेज़ मसाला खाना चाहते हैं, टिक्कों में तो तेज़ मसाला ही खाया जाता है, लेकिन आपकी अपनी मर्ज़ी। और सॉल्ट एज़ रिक्वायर्ड, जितनी आपकी मर्ज़ी है, हस्बे ज़रूरत आप नमक को इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, ये हमने चिकन टिक्का मसाला जो है वो दोबारा थोड़ा सा पहले डाला था और ये 1 पैकेट हमने अभी दोबारा से इसके अंदर ऐड किया है। ठीक है, अच्छा जी, इसके बाद हमने इसके अंदर जो है वो सूखा धनिया ऐड किया है। 1 टेबल स्पून सूखा धनिया ऐड किया और अब हम इसके अंदर जो है वो लेमन स्क्वीज़ करेंगे। ठीक है, 1 लेमन हमने इसके अंदर जो है वो स्क्वीज़ किया। इसके बाद हम इसके अंदर 1 लेमन ही हमने स्क्वीज़ किया है, इसके अंदर हमने 10 लेमन स्क्वीज़ किए हैं। ठीक है, आप अपनी मर्ज़ी से जितने मर्ज़ी लेमन स्क्वीज़ कर सकते हैं। इसके बाद चिकन को हमने अच्छे से इस सारे मसाले के साथ मैरिनेट करके इसको थोड़ी देर के लिए आपने रख देना है। ठीक है, थोड़ी देर के लिए आपने इसको रख देना है। ठीक है, इसके बाद जी सीखें लेनी है, टिक्के बनाने हैं, फिर हमने सीखें लेनी है। सीखें लेने के बाद हमने इसको सीखों पे लगाना शुरू कर देना है। ठीक है, आपकी मर्ज़ी, आप एक तरफ चिकन भी लगा सकते हैं, एक तरफ आप दूसरी भी लगा सकते हैं, आपकी अपनी मर्ज़ी, आप जैसे मर्ज़ी लगा सकते हैं। तो अब यहाँ से जो है वो हमारा व्लॉग शुरू हो रहा है, तो चलें साथ साथ हम टिक्कों को भी इंजॉय करते हैं, अपने व्लॉग को भी इंजॉय करते हैं, हर चीज़ को इंजॉय करते हैं। एक छोटा सा है बस ऐसे ही, ठीक है, हमने बनाया था। तो यहाँ पे जी सीखों पे हमारे जो है टिक्के लग रहे हैं, तो इस टाइम जब लग रहे होते हैं ना, तब आपके मुंह में पानी आ रहा होता है कि कब बनेंगे और हम कब खाएंगे। फिर बन जाते हैं, फिर आप कहते हैं अब बन गए हैं। तो अब ये 7 बज के रात के 20 मिनट हो रहे थे और हम इंतज़ार कर रहे थे अपने पापा का, क्योंकि वो बाहर हैं, काम पे होते हैं, तो हम उनका इंतज़ार कर रहे थे, वो आएंगे तो फिर हम लगाएंगे। तो ये मैं दरवाज़ा खोलने गई थी तो मैंने इसकी भी थोड़ी सी वीडियो बना ली। तो ये है हमारा जो है गार्डन है, बाग है। ठीक है, यहाँ पे हमने लगाने थे टिक्के। ठीक है, ये जी मेरी बिल्ली आ रही है। ठीक है, ये हमने पालतू, हमारी बिल्ली है पालतू। ठीक है, हमने 2 पाली हुई हैं, एक ब्लैक कलर की है, एक वाइट कलर की है, बहुत प्यारी हैं। ठीक है, और इतना मज़ा आता है इनके साथ। तो ये फिर रही थी, मैं अभी दरवाज़ा खोल के एंटर होती हूँ, बल्कि अभी दरवाज़ा खोलती भी नहीं, इनको पता चल जाता है आ रही है, फटाफट सारी इकट्ठी होके मेरे पास। तो जी ये चिकन जो है वो हमारा सीखों पे सब लग चुका है। तो ये ये अब उसको पता है इसने कैमरा पकड़ा हुआ है, तो इधर उधर जा रही है, उसको मैं बुला भी रही हूँ, उधर जा रही है। और ये उस टाइम इतना मतलब प्यारा मौसम था, आसमान पे चाँद निकला हुआ था, अलग किस्म की हवा थी। ये वाइट कलर की है, ये वाइट वाली जो है वो थोड़ी ऐसे ही बस बैठी रहती है तो ये प्यार करवा रही है खुद को, तो बहुत प्यारी है माशाल्लाह। अब ये टिक्के का काम शुरू होने वाला है यहाँ पे। तो ये दरवाज़ा बंद कर दिया था अंदर से बच्चों ने, तो मैं कह रही थी खोले, मैंने अंदर आना है, तो अब यहाँ से व्लॉग बनाना है। तो अब बारी आ जाती है, ये कोले लिए हमने। ठीक है, 2 से 3 शापर शापर मुझे नहीं पता इसके बारे में तो इतने हमने कोले ले लिए थे। ठीक है, जितने हमने टिक्के लगाए थे उस हिसाब से। अब बारी आ जाती है भाई, आप अपने गार्डन को जो है वो टेबल चेयर लगाना, ये सब काम ये बहुत मुश्किल होते हैं। तो भाई ये चेयर्स निकाल रहे थे, टेबल लगा लिए, चेयर्स निकाल रहे थे, चेयर्स लगा रहे थे। ये जी साहबजादी थी, वो बैठी हुई थी अपनी एक चेयर जो है वो
माल के कि भाई ये मेरी चेयर है, बल्कि सारी मेरी हैं। तो ये ऐसे हमने जो है वो हमारी सारी फैमिली थी, बच्चे वगैरह सारे, तो ऐसे हमने जो है वो अपनी सारे बाग में लगा दी। इसके अलावा भी हमने लगाई थी उस साइड पे, ये कम पड़ गई थी क्योंकि काफ़ी फैमिली थी, तो फिर हमने और लगाई थी। अब ये जी हमने कोयले डाल दिए, इसमें हमने मिट्टी का तेल डाला और इसके बाद हम इसको आग लगा देंगे, ठीक है। अब आग लगाने के बाद आपकी मर्ज़ी है, आप फ़ैन भी चला सकते हैं, ठीक है। और इसके अलावा आप लोग अगर खड़े होना चाहते हैं, उधर शौक है खड़े होने का, तो आप फ़ैन मिलता है एक पक्षी जिसको कहते हैं, पंखा कहते हैं, वो जो भी होता है, उसके साथ भी आप इसको हवा दे सकते हैं। अब आपकी इसमें आपकी मर्ज़ी है। तो पहले हम शुरू हुए, क्या मेरे अंकल शुरू हुए पहले एक दफ़ा पंखी के साथ देने, कहते हैं ये तो बहुत टाइम लग जाने हैं, ये देखें ये दे रहे हैं ना, कहते हैं बहुत टाइम लग जाना है। ऊपर हमने फ़ैन लगाया हुआ है अपना, तो कहते हैं ये ऑन करो, फिर हमने ये ऑन करवाया। अब आप जो है वो मज़ा लें इसका। अच्छा जी, व्लॉग को तो आपने इंजॉय किया, देखा, ठीक है। मैंने थोड़ा म्यूज़िक लगा दिया, मैंने कहा थोड़ा इंजॉय कर लेंगे, बोल तो बहुत लिया है। तो ये है जी गजरेला है। इसकी रेसिपी जो है ये आपको पहले मिल जाएगी या फिर आपको बाद में मिल जाएगी, लेकिन इसकी रेसिपी भी है बहुत डिलीशियस, होममेड और परफेक्ट रेसिपी है और इजी भी रेसिपी है। बहुत डिलीशियस बना था, बहुत मज़े का बना था, सारी फैमिली ने बहुत पसंद किया था और मुझे उम्मीद है कि आपको व्लॉग भी पसंद आया होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अल्लाह।